morning students. Open your English reading book. Find out your book page number 20. तो जैसे कि हमारे साउंड ऑफ आई चल रहे हैं, कल हमने यहाँ तक किए थे, आज हम यहाँ से करेंगे IT ब्लेंड। जैसे कि इट, इट के आगे बी लग गया यानी कि बै, इट। बिट, बिट मीन बिट। FIT फिट, फिट मीन फिट रहना। KIT किट, किट मीन किट। LIT लिट, लिट मीन लो। SIT सिट, सिट मीन बैठना। HIT हिट, हिट मीन चोट मारना। PIT पिट, पिट मीन गड्ढा। KNIT निट, के साइलेंट है यहाँ पर। NIT निट, निट मीन बुनना। आगे है IG इग, इग के आगे लग गया बी तो ये बन गया बै इग बिग। BIG बिग, बिग मीन बड़ा। FIG फिग, फिग मीन अंजीर। JIG जिग, जिग मीन नमूना। DIG डिग, डिग मीन खोदना। WIG विग, विग मीन होता है नकली बालों की टोपी होती है। ILL इल, इल के आगे बी लग गया तो ये क्या बन गया बिल, बिल मीन चोंच। FILLL फिल, फिल मीन भरना। TILL टिल, टिल मीन जब तक, तक। HILL हिल, H से बनता है हिल, हिल मीन पहाड़ी। MILL मिल, मिल मीन चक्की। PILL पिल, पिल मीन गोली होती है जो दवाई हम लेते हैं, पिल। ठीक है। डिग ए पिट, एक खड्डा खोदा। इट इज़ ए पिग, यह एक सूअर है। पिग मीन सूअर होता है। पिग सिट्स, पिग बैठा है इन द पिट, खड्डे में सूअर बैठा है। आज के लिए इतना ही। थैंक्स एंड हैव अ